हलो दोश्टों आप सब का स्वागत है आपके अपने चानल हेल्फिपश हिंगी में दोस्तों आज मैं आप सब के लिए एक पहुत ही मैपपुन टॉपिक लिए क्या यह हूँ आज मैं आपको बताने वाली हूँ यह जवर्दस्तनुस्त के अपनाएं और क्यालसियम की कमी को हमेशा के लिए दूर भगाएं आए जानते हैं इसके बारे में आजकल की विजिलाइफ में वेक्ति अपने हेल्थ पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता है जिससे वो कमजोर होने लगता है और आजकल के वेक्ति बाहर की चीजों और तले हुए भोजन कर जादा सेवन करते हैं जिसके सेवन से वेक्ति कमजोर हो जाता है और उसके शरीर में क्यालसियम की कमी हो जाते हैं ज्यादा मीठा खाने या अनहेल्थी डाइप के कारण शरीर में क्यालसियम की कमी हो जाते हैं मां के द्वारा बच्चे को दूद पिलाने से भी लेडिस में क्यालसियम की कमी हो जाते हैं वह यह जानते हैं किस तरह से हम क्यालसियम की कमी को दूर कर सकते हैं जीरे का पानी दो गलास पानी में एक चम्मक जीरा भीगा कर रखते हैं पानी में जीरे को राध कर भीगो कर रहते हैं और सुबब उठकर जीरे को पानी सही इतना पकाना है कि ये पानी पक कर आधा हो जाए और फिर इसे छन्नी से छान कर ठंडा होने के लिए तीसरा तिल रोज सुबह उठकर दो चमच भूनी हुई तिल का सेवन करें और यदि आपको यह ऐसे खाने पसंद नहीं है तो आप दिल के लड़ू का भी सेवन कर सकते हैं पोर्थ निम्बू पानी रोजाना शाम के समय इकलास निम्बू पानी पीने से यह आपके शरीर में क किसी भी खट्टे पल का सेवन करते हैं तो यह आपके शरीर के लिए बहुत लापायक होता है पांचवा अंजीर और बादाम चार बादाम और दो अंजीर को रात पर के लिए पानी में बीगो दें और सुबह के समय इन्हें चबाचबा कर खालें सिक्स सोयाविन हपते में पर सोयाविन की सब्ची खाने से यह आपके शरीर में केलसियम की कमी को दूर करती हैं 7 राई हपते में दो बार राई की बनी हुए कोई बी चीज खाए इससे आपको परियाप्त मात्रा में केलसियम मिलेगा और आपकी हड़ियों को मजबूत बनाएगा और इसकी इलावा स जो जाना सुबह के समय यानि 8 वजे से पहले 10 मिनट धूप में बिताने से यह आपकी हट्टियों को मजबूत बनाती है क्योंकि सूरज की किर्णों में विटमिन डी पाया जाता है तो दोस्तों यह थी हमारी आज की वीडियो उम्मीद करते हूं दोस्तों कि आपको हमारी यह वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज लाइक करें कमेंट करें अगर आप हमसे कुछ पूछना चाहते हैं या फिर आप किसी परेशानी का हल डून रहे हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स पर कमेंट कर सकते हैं दोस्तों हमारी च खुश रहे, थैंक यू